हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वाटर जेट मशीनिंग के बारे में। तो सबसे पहले डायग्राम देखते हैं। ये है वाटर टैंक, इसको हम रिजर्वायर भी बोल सकते हैं। ये है पंप, ये है इंटेंसिफायर, ये है अकोमोलेटर, ये है कंट्रोल वॉल, ये है हाइड्रोलिक यूनिट, ये है वॉल, इसको हम फ्लो रेगुलेटर भी बोल सकते हैं। ये है नोज़ल और ये वर्कपीस और ये ड्रेन। ठीक है, सबसे पहले इसके वर्किंग के बारे में देखते हैं। वर्किंग प्रिंसिपल, इट इज़ बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ वाटर इरोजन। व्हेन अ हाई वेलोसिटी जेट ऑफ वाटर हिट्स द सरफेस द मटेरियल गेट्स रिमूव। सबसे पहले इसका वर्किंग बता देता हूँ मैं आपको। ये वाटर टैंक, यहाँ वाटर स्टोर किया जाएगा। और ये है पंप। पंप का काम यही रहेगा कि वो वाटर टैंक से पानी को सक करेगा, बाद में वो सामने भेजेगा इंटेंसिफायर को। इंटेंसिफायर का काम रहता है कि वो वाटर को प्रेशराइज करेगा हाई प्रेशर पे, और फिर वो अकोमोलेटर को सेंड करेगा। अकोमोलेटर मतलब एक इट इज़ एज अ रिजर्वायर, वो रिजर्वायर का ही काम करता है। बाद में यहाँ से वाटर जाएगा कंट्रोल वॉल की तरफ, यहाँ से फिर फ्लो रेगुलेटर, और फिर फ्लो रेगुलेटर से और नोज़ल, फिर नोज़ल से वर्कपीस। ठीक है, और वर्किंग के बारे में देखते हैं। फर्स्ट, वाटर इज फिल इन वाटर टैंक। इट्स प्रोवाइड वाटर फ्लो फॉर मशीनिंग ऑपरेशन। अ पंप सक वाटर फ्रॉम वाटर टैंक एंड सेंड इट टू इंटेंसिफायर। यहाँ से वाटर सक करेगा और इंटेंसिफायर को भेज देगा। अब देखते हैं थर्ड पॉइंट। इंटेंसिफायर इंक्रीज वाटर प्रेशर फ्रॉम 4 बार टू 4000 बार। इट सेंड वाटर टू एक्यूमुलेटर विच स्टोर सम प्रेशराइज वाटर। ठीक है, मैंने बताया था एक्यूमुलेटर को जब भी सेंड होगा वो एक्यूमुलेटर इट इज एज अ रिजर्वायर काम करेगा वो, और वाटर को स्टोर करेगा। ठीक है, और नेक्स्ट पॉइंट है दिस हाई प्रेशर वाटर नाउ सेंड थ्रू ट्यूबिंग सिस्टम to nozzle. The water passes through flow regulator valve which regulate the flow. रेगुलेटर को फ्लो पास किया जाएगा वाटर, और वो रेगुलेट करेगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है नाउ दिस हाई प्रेशर वाटर एंटर्स इनटू नोजल। नोजल कन्वर्ट्स सम प्रेशर एनर्जी ऑफ वाटर इनटू काइनेटिक एनर्जी। नोजल क्या करेगा, प्रेशर एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करेगा। A high speed high pressurized water jet is available at nozzle exit। जो हमारा नोजल रहेगा उसके एंड पे हाई प्रेशराइज वाटर जेट अवेलेबल रहेगा। ठीक है, दिस वाटर जेट सेंड टू स्ट्राइक एट वर्क सरफेस। इट इरोड मेटल फ्रॉम द कॉन्टैक्ट सरफेस, दस मेटल रिमूवल टेक प्लेस। इसी तरह से हमारा मटेरियल रिमूव होगा।